चिड़िया आई चप्पल पहन के आई, टप टप करती आई सबको हैरान कर गई। बच्चे बोले हंसी आई, चिड़िया बोली समझदारी, गंदगी से बचना है, पैरों को साफ रखना है। चप्पल वाली चिड़िया सबसे होशियार, चलती है सीधी राह, देती है साफ सलाह। बारिश आई कीचड़ आया सबके पैर फिसल गए, चिड़िया हंसी चिड़िया बोली अब तो मेरी बात समझे। बच्चे बोले सच में सही, अब हम भी पहनेंगे चप्पल भाई, साफ रहेंगे स्मार्ट बनेंगे, गंदगी से दूर चलेंगे। चप्पल वाली चिड़िया सबसे होशियार, चलती है सीधी राह, देती है साफ सलाह। हल्की ब्रीज। चप्पल पहनना फैशन नहीं ये है सेहत की बात, साफ सफाई से दोस्ती करो बचो बीमारी से हर बार। चलो चिड़िया के साथ बनाओ साफ सुथरा हाथ, स्कूल पार्क हर जगह, चप्पल पहनो मजा ही मजा। आउट बच्चों की हंसी और तालियां।